हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आप सभी का स्वागत है हमारे न्यू चैनल में। तो वो चैनल किसी कारण बंद हो गया था और इस चैनल को भी आप लोग नया प्यार दिला दीजिएगा और सब्सक्राइब लाइक। तो अभी मैं खाना बना रही हूँ। खाना में आलू और बैंगन की सब्जी ये करके रख लेते हैं। इसका भी काम हो जाए जो कि सब खत्म। तो इसको थोड़ा ठीक कर लेते हैं ताकि आप लोग क्लियर से देख। ये देखिए, ये टमाटर काट लिए हैं और वो रात को पूरी बनाए थे वो बचा हुआ है। और यहाँ आलू पूरी का आलू और बैंगन का सब्जी बन रहा है। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। और आलू बैंगन का सब्जी कौन कौन खाता है कमेंट जरूर कीजिए। किसको अच्छा लगता है, हमको तो बहुत अच्छा लगता है। ये हमारा छोटा सा किचन, ये देखो। लेकिन मेरा नहीं है, मैं चलाते हैं। ये रहा नमक जो मैं सब्जी में डाल रही। आप लोग कहिएगा कि चम्मच से क्यों नहीं डालती, तो मुझे हाथ से अंदाजा होता है कि इतना डालेंगे तो इतना बेचेंगे। किसी को चम्मच से डालते तो आदत हो जाता है चम्मच से डालने। लेकिन आप नमक अब इसको ना अच्छे से ढाँप लेना। मसाला डाल जो कि मैंने पीसा। ये देखिए वीडियो बनाई कभी। अभी हमने आटा सान रही है।
अभी मैं आटा गूंद रही हूँ। दुकान पे बैग ले जाना है, क्या करूँ आज दुकान खोली है तो इसमें भी हम दुकान नुकसान नहीं होता, अच्छी जगह दुकान नहीं खोले हैं तो इतना कस्टमर नहीं आता। ले लड़का लो, इसमें रख देना प्रसादी। हाँ, ऐसे चीटी नहीं लगेगा, ऐसे छोड़ दो तो चीटी लगेगा। हाँ, छोड़ देंगे सब सरिया, छोड़ दे सरिया वही सब। रख दे छतवे पर, बरतते तो छत पर रख दे।
तैयार। थोड़ा तेल बना देंगे।